નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યા શાળામાં ધોરણ આઠ ના જે હિન્દી વિષયની પ્રશ્ન બેંક આવી ચુકી છે આપણી ચેનલ ઉપર જેનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આ વિડીયોમાં આપણે જોઈશું જે તારીખ ચૌદ નવ બે હજાર ચોવીસના રોજ લેવાની છે તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું અને ધોરણ આઠના હિન્દી વિષયની પ્રશ્ન બેંકને સોલ્યુશનની પીડીએફ પણ તમે મેળવી શકો છો જેમની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે તો તેમનો પણ તમે જરૂરથી અભ્યાસ કરી લેજો જોઈએ પ્રશ્ન નંબર એક નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર લીખીએ કોઈ બી તીન જેમના ગુણ છ નંબર એક आपके मतानुसार सृष्टि में सर्वोपरि कौन है क्यों मेरे मत से सृष्टि में ईश्वर ही सर्वोपरि है क्योंकि वह सर्वशक्तिमान है वह जिसे बचाना चाहे उसे कोई मार नहीं सकता और वह जिसे मारना चाहे उसे कोई बचा नहीं सकता नंबर बे हामिद ने चिमटा ही क्यों खरीदा तो हामिद ने लोहे की दुकान पर चिमटा देखकर ख्याल आया कि दादी के पास चिमटा नहीं है तवे से रोटियां उतारते समय उसकी उंगलियां जल जाती है चिमटा ले जाने पर वे जरूर प्रसन्न होगी चिमटा होने पर उसकी उंगलियां नहीं जलेगी और घर में एक काम की चीज भी हो जाएगी खिलौने और मिठाइयाँ खरीदने में तो पैसों की बर्बादी ही हो ऐसा सोचकर हामिद ने और कोई भी कोई चीज़ न खरीद कर चिमटा ही खरीदा नंबर त्रन आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं क्यों तो मैं बड़ा होकर डॉक्टर बनना चाहता हूँ आज हमारे देश में बीमारियाँ बढ़ रही है और योग्य डॉक्टरों की कमी है जो डॉक्टर योग्य है उनकी फीस सुनकर बीमारी और बढ़ जाती है गाँव के गरीब मरीजों को अपने मकान और जमीन बेचकर शहर के अस्पताल में अपना इलाज कराना पड़ता है मैं एक कुशल और योग्य डॉक्टर बनकर उचित फीस से ऐसे मरीजों का इलाज करना चाहता हूँ डॉक्टर के पैसे में कमाई से साथ लोगों की सेवा का अवसर भी मिलता है इसीलिए मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ આઠની જે ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંક તારીખ ચૌદ નવ બે હજાર ચોવીસના રોજ લેવાણી છે હિન્દી વિષયની જેમની ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંકના સોલ્યુશનની પીડીએફ આપણી એપ્લિકેશન ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પરથી મેળવી શકો છો અને વોટ્સઅપ નંબર આપેલો છે તો વોટ્સઅપ નંબર પરથી પણ તમે મેળવી શકો છો નંબર ચાર કવિ નયા રાગ રાહ ભરને કે લી કહેતે હે ક્યો તો કવિ કહેતે હે કે के सपुत इस की वीणा में नए राग और गान भरेगे, क्योंकि स्वतंत्रता पाने के बाद हमारे देश में नया युग आया है नंबर पाँच पढ़े हुए से देखा हुआ ज्यादा याद रह जाता है क्यों तो देखे हुए दृश्य का चित्र मस्तिष्क में जो का त्यों? अंकित हो जाता है पढ़ने से केवल मन में काल्पनिक चित्र बनता है कल्पना में वह संचय नहीं होती जो यथार्थ में होती है इसीलिए पढ़े हुए से देखा हुआ देर तक याद रह जाता है नंबर छः दुष्यंत ने पूर्वशीय जीवन की कौन सी दो रीतियाँ बताई तो जब अवश्य दुष्यंत ने पूर्वशीय जीवन की ये दो रीतियाँ बताई वे युवावस्था में महलों में रहकर पृथ्वी की रक्षा और पालन करते हैं वृद्धावस्था में वे तपस्वियों के आश्रम में वृक्षों के नीचे कुटी बनाकर रहते हैं नंबर सात भिन्न भिन्न धर्म के लोग प्रार्थना करने के लिए कहाँ जाते हैं प्रत्येक धर्म के लोग अपने अपने पूजा स्थानों में प्रार्थना करने के लिए जाते हैं हिंदू मंदिर में मुसलमान मस्जिद में ईसाई चर्च में सिख गुरुद्वारा में और पारसी अग्यारह में प्रार्थना करने के लिए जाते हैं नंबर आठ अमीना की आंखों में आंसू क्यों आ गए अमीना के आंख आंख आंसू भर गए क्योंकि अमीना ने जब यह देखा कि उसके आठ वर्ष से यह नन्हे से पोते ने अपने मनोरंजन की चिंता ना करते हुए मेले में घूमने के लिए दिए गए पैसे से उसके लिए चिमटा खरीदा तो अमीना की आंख भर आई नंबर नौ अंतरिक्ष यात्रा में किस प्रकार की मुश्किलें आती है अंतरिक्ष स्टेशन में रहना आसान नहीं है वहाँ खाने से लेकर नहाने तक की सभी क्रियाओं में मुश्किलें है नंबर नवयुग का आह्वान करना चाहते हैं नंबर ग्यारह किसी को मुसीबत में देखकर आप क्या करते हैं किसी को मुसीबत में देखकर मैं यथाशक्ति उसकी मदद करता हूँ तन मन धन से मैं उसकी सहायता करने से पीछे नहीं हटता इसके लिए मैं अपने माता पिता से कुछ मांगने में भी संकोच नहीं करता मेरे मित्र इसमें मुझे सहयोग देते हैं नंबर बार, भरत एकांकी मैं आपको कौन सा पात्र सबसे अच्छा लगा क्यों तो तमो जवाब अमने आपेलो त्यार पे नंबर तेर लक्ष्य प्राप्त करने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए तो तेमो जवाब आप नंबर चौदह સુનિતા વિલિયમ્સ અન્ય લડકીઓ સે ભિન્ન હે વિધાન સમજાઈએ તો તેમનો જવાબ પણ અહીં આપેલ છે નંબર પંદર દુકાનો મેં કોણ કોણ સે ખોને મિલ રહે છે તો તેમનો જવાબ પણ અહીં આપેલ છે ત્યાર પછી જો એ પ્રશ્ન નંબર બે નિમ્નલિખિત મુહાવરે કા અર્થ લિખ વાક્ય વાક્યમાં પ્રયોગ કીજે કે નહીં દો नंबर एक दिल कचोट ना दिल में दुख होना वाक्य बन से बेटे की बुरी हालत देखकर माँ का दिल कचोट रहा है नंबर बे बेड़ा पार लगाना संकट से बचाना वाक्य बन से भगवान ही गरीबों का बेड़ा पार लगाता है नंबर तरह गले मिलना प्रेम से भेटना वाक्य बन से नए वर्ष के पहले दिन सगे संबंधी एक दूसरे से गले मिलते हैं नंबर चार दिल बैठ जाना हताश या निराश होना वाक्य बन से साड़ी की कीमत सुनकर राधा का दिल बैठ गया नंबर पाँच खतरों से खेलना भयावह परिस्थितियों से टक्कर लेना खतरनाक स्त्रियों स्थितियों का सामना करना वाक्य बन से समुद्री यात्रियों को खतरों से खेलना पड़ता है नंबर सर ऊंचा होना गर्व होना वाक्य बन से हम ऐसे काम करें जिनसे देश का सर ऊंचा हो नंबर सात बात पर कान नहीं धरना बात अनसुनी करना वाक्य बन से मैं कब से बोल रहा हूँ और तुम मेरी बात कान पर नहीं धरते नंबर धोखा खा जाना मूर्ख बनना सच्ची बात को समझ पाना। वाक्य बन से भोले भोल, भाले लोग को सोना समझकर धोखा खा जाते हैं नंबर नौ एक सूत्र में पिरोना सबको साथ में रखना वाक्य बन से भारतीय होने की भावना सभी प्रांतवासियों को एक सूत्र में पिरोती है नंबर दस सुर सिधारना

त्यार पछी जो है ब कोष्टक में से योग्य प्रत्यय चुन कर नए शब्द बनाए जमना गुण बे नंबर एक पढ़ वत्ता आई पढ़ाई नंबर बे इंसान वत्ता इयत इंसानियत विभाग बे तेमा जो है अ कोष्टक में से योग्य उपसर्ग चुन कर नए शब्द बनाए जमना गुण त्रण नंबर एक प्रवत्ता विशेष प्रवेश नंबर बे दुर्वत्ता गुण दुर्गुण नंबर त्रण सवत्ता योग संयोग नंबर ब कोष्टक में से योग्य प्रत्यय चुनकर नए शब्द बनाइए नंबर एक बलवत्ताशाली बलशाली नंबर बे अपनावत्तापन अपनापन विभाग त्रण प्रश्न नंबर त्रण छे सूचना अनुसार कीजिए जेमा अ कोष्टक में से योग्य उपसर्ग चुनकर नए शब्द बनाइए नंबर एक स्ववत्ता मान स्वमान नंबर बे अवत्ता गुण अवगुण नंबर त्रण उपवत्ता देश उपदेश त્યાર પછી જોઈએ બ કોષ્ટકમેસે યોગ્ય પ્રત્યય ચૂન કરને શબ્દ બનાય નંબર 1 झगडा + आलू झगडा आलू નંબર 2 लड़का + पन लड़का लड़का पन ત્યાર પછી જોઈએ વિભાગ 4 પ્રશ્ન નંબર 3 સૂચના અનુસાર કે જે અ કોષ્ટકમેસે યોગ્ય ઉપસર્ગ ચૂન કરને શબ્દ બનાય જેમના ગુણ 3 નંબર 1 बिन + कहे बिन कहे નંબર 2 चौ + राहा चौराहा नंबर 3 कु + पुत्र कुपुत्र ત્યાર પછી જોઈએ આગળનો પ્રશ્ન બ કોષ્ટક મેં સે યોગ્ય શબ્દ યોગ્ય પ્રત્યય ચૂનકર નય શબ્દ બનાય જેમ ના ગુણ 2 નંબર 1 દયા +વાન દયાવાન નંબર 2 चाचा + ઈ चाची ત્યાર પછી જોઈએ વિભાગ 5 પ્રશ્ન નંબર 3 સૂચના અનુસાર કી જેમા અ कोष्टक में से योग्य उपसर्ग चुनकर नए शब्द बनाए जमना गुण त्र नंबर ए भर चक तो जब से भरचक नंबर बे पर पोता तो जब से परपोता नंबर त्र अंध वत्ता खिला अंध खिला तार पे आगे प्रश्न ब कोष्टक में से योग्य प्रत्यय चुनकर नए शब्द बनाए जमना गुण बे नंबर एक भीख आरी भिखारी नंबर बे सेठ वत्ता आनी सेठानी त्यार पछी आगळनो प्रश्न जो है प्रश्न नंबर चार सूचना के अनुसार उत्तर लिखिए विभाग एक जिमना गुण है पांच जो ये नंबर एक यह तुम्हारी जिम्मेदारी जिम्मेदारी यह है रेखांकित संज्ञा को भाव भाववाचक संज्ञा में बदल कर वाक्य फिर से लिखे यह तुम्हारी जिम्मेदारी है नंबर बी नदी की चो चौड़ाई अधिक है रेखांकित संज्ञा को जातिवाचक संज्ञा में बदलकर वाक्य फिर से लिखे तो जब उसे नदी की चौड़ाई या अधिक है नंबर श्याम बीस किलो आटा ला विशेषण एवं उसका प्रकार लिखे विशेषण बीस किलो प्रकार परिमाण वाचक विशेषण नंबर चार तुम लोग कब आओगे सर्वनाम पहचान कर लिखे तुम नंबर पाँच मैं स्वयं चला जाऊंगा सर्वनाम पहचान कर लिखिए तो जवाब आ मैं त्यार पे जो है विभाग बे प्रश्न नंबर चार सूचना के अनुसार उत्तर लिखिए नंबर एक संतुष्ट व्यक्ति खुशी से भर उठा रेखांकित संज्ञा को जातिवाचक संज्ञा में बदल कर वाक्य फिर से लिखिए तो जवाब आ संतुष्ट व्यक्ति खुशिया से भर उठा नंबर बे बच्चे प्रार्थना करते हैं भाववाचक संज्ञा पहचान कर लिखे प्रार्थना नंबर त्र आप सब दौड़ने में बहुत तेज है विशेषण तेज और प्रकार गुणवाचक विशेषण नंबर चार तुम्हें क्या चाहिए सर्वनाम तुम है नंबर पाँच यह मेरी कवि किताब है तो सर्वनाम जवाब से यह त्यार विभाग तरह जो है प्रश्न नंबर चार सूचना के अनुसार उत्तर लिखिए नंबर एक मीरा गाना गा रही है रेखांकित संज्ञा को जातिवाचक संज्ञा में बदलकर वाक्य फिर से लिखिए लड़की गाना गा रही है नंबर हिमाचल हिमालय ऊंचा पर्वत है संगना पहचान कर उसका प्रकार लिखे संगना हिमालय प्रकार व्यक्तिवाचक संज्ञा नंबर त्र कुछ लड़के उद्यान में खेल रहे हैं तो विशेषण कुछ प्रकार संख्यावाचक विशेषण नंबर चार वह स्वयं संगीत की स्रोत थी वह नंबर पाँच उसे कल रात तेज बुखार था उसे तरह जो है विभाग चार प्रश्न नंबर चार सूचना के अनुसार उत्तर लिखिए नंबर एक यहाँ पर स्त्रियाँ बैठी हैं रेखांकित संज्ञा को व्यक्तिवाचक संज्ञा में बदल कर वाक्य फिर से लिखिए तो यहाँ पर स्त्री बैठी है नंबर बे गुलाब सुंदर है संज्ञा पहचान कर जातिवाचक जातिवाचक संज्ञा में बदल कर वाक्य फिर से लिखे संज्ञा गुलाब गुलाब का फूल सुंदर है नंबर तीन आप मेहनती छात्र हैं तो विशेषण मेहनती गुणवाचक विशेषण नंबर चार स्वस्थ बच्चे हमारे देश की संपत्ति है सर्वनाम हमारे नंबर पाँच तुमने चित्र खुद बनाया तो सर्वनाम आवश्यक तुमने विभाग नंबर पांच प्रश्न नंबर चार सूचना के अनुसार संज्ञा में बदलकर वाक्य पेड़ हरा भरा है नंबर बे नदी सबको पानी देती है रेखांकित संज्ञा को व्यक्तिवाचक संज्ञा में बदलकर वाक्य फिर से लिखिए तो गंगा सबको पानी देती है नंबर त्री तालाब में गंदा पानी है विशेषण गंदा तेमनो प्रकार गुणवाचक विशेषण नंबर चार उसके पास वफादार कुत्ता है तो जवाब आवशे सर्वनाम उसके नंबर पाँच मैं सबके साथ अच्छा व्यवहार करता हूं सर्वनाम मैं त्यार पछी जो है प्रश्न नंबर पाँच दिए गए विषय पर अपने विचार लिखे कोई एक जमना गुण पाँच तेमा नंबर एक है हामी તો તેમના વિચાર અહીં આપેલ છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો ત્યાર પછી જોઈએ નંબર બે સુનીતા વિલિયમ્સ તો તેમનો જવાબ પણ એટલે કે તેમના વિચાર પણ અહીં તમને આપેલ છે જે તમે અહીં સ્ક્રીન ઉપર જોઈ શકો છો ત્યાર પછી છે નંબર ત્રણ કિસાન તો તેમના પણ વિચાર અહીં તમને આપેલ છે જે તમે જોઈ શકો છો ત્યાર પછી છે નંબર ચાર ઉપર ભરત ત્યાર પછી જોઈએ નંબર પાંચ છે ડોક્ટર એપી છે અબ્દુલ કલામ તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની એકમ કસોટીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોની જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે